जो वाई है वो कॉन्सोनेंट का साउंड, व्यंजन का साउंड कब पैदा करता है, य का साउंड। अगर वाई किसी भी शब्द के शुरू में आ जाए, मतलब कि शब्द शुरू ही वाई से हो, वाई शब्द का पहला अक्षर हो, तो वाई य की आवाज़ देता है, जैसे डायग्राम में भी आपको दिख रहा है। तो इसकी कुछ एग्जांपल्स देखते हैं हम, वहाँ पर आपको क्लियर हो जाएगा। यमी, यस, यन, येलो, यंग, यूथ, यू।